मेरे पास बहुत सारे पेशेंट आते हैं जो बोलते हैं हम एल्बो सीधा करते हैं या नी जॉइंट को मूव करते हैं तो उसमें टक टक की आवाज आती है। इसका कारण ये होता है कि जो हमारा जॉइंट होता है उसके अंदर जब हम मूवमेंट करते हैं तो जॉइंट के अंदर जो फ्लूइड होता है उसमें बहुत सारे गैस बबल्स होते हैं, मोस्टली नाइट्रोजन के बबल्स होते हैं। जब जॉइंट को मूव करते हैं तो नाइट्रोजन के बबल्स बर्स्ट होते हैं, उसके कारण से आवाज आती है। दूसरा कारण ये होता है तो जो ये जॉइंट्स होते हैं उसके साइड में मसल अटैचमेंट होते हैं। मसल अटैचमेंट जब बोनी प्रोमिनेंस पे स्लाइड करते हैं तो स्नैपिंग की वजह से आवाज आती है। तीसरा कारण आर्थराइटिस जब होती है तो उसमें बोनी प्रोमिनेंस जो होते हैं आपस में रगड़ खाते हैं जिसकी वजह से आवाज आती है कट कट की। और ये बिल्कुल नॉर्मल है, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। थैंक यू।